तो गाइस अब बारी है तीसरी चीज की, अनबॉक्स करते हैं, कहीं दोबारा पोपट ना हो जाए। एहे रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। निकाल भाई। अबे ये क्या है? मैं नहीं बताऊंगा। क्या क्या मंगा रहे हो आप? ये क्या है, ये चपटा चप्पल जैसा? कहीं ये भी वापस ना करना पड़े, आराम से खोल। अरे यार ऐसा मत बोलो यार। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। अबे ये क्या है? सुन के देखो, एक बार सुन के देखो। छी